आखिर गाय को मारने वाले लोगों के साथ क्या होता है? हिंदू धर्म में गाय को माता का दर्जा दिया गया है। गाय के शरीर में ब्रह्मा, विष्णु, महेश के साथ साथ 33 करोड़ देवी देवताओं का वास होता है। ऐसा कहा जाता है कि जहाँ भी गाय का वास होता है वहाँ भूत, प्रेत, सांप और बिच्छू नहीं आते। बताया जाता है कि गाय की पूंछ के झाड़ू लगाने मात्र से ही बुरी से बुरी नजर उतर जाती है और कहा जाता है कि सुबह नहाकर गाय को स्पर्श करने मात्र से ही सारे पाप खत्म हो जाते हैं। इतना सब जानने के बावजूद भी कुछ लोग गाय को दूध न देने पर